Good morning students, class 6th, subject English reader, lesson 3, birds of different feather. Birds of different feather का क्या मीनिंग है बेटे? विभिन्न पंखों के पक्षी. Think of a time when you were mean or rude to someone while she was nice to you. How did you feel then? Tell the class. उस समय के बारे में सोचें जब आप किसी के प्रति असभ्य थे, नेगेटिव थे, जबकि वह आपके प्रति क्या है, अच्छा है. आपको कैसा लगा, फिर कक्षा में बताएं. It was summer and the mango tree was heavy with plump and ripe mangoes. The parrots were happy. They cackled noisily as they packed the delicious fruit. Mrs. Poppet Lal and Mrs. Tota Ben were chatting over a particularly sweet one when Mithu, Mrs. Tota Ben's son, said, "Mummy, we have a new neighbor." गर्मी का मौसम था. आम का पेड़ पके हुए आम से मोटा मोटा भारी था. वो काफ़ी भारी पेड़ था क्योंकि उस पर पके हुए आम लगे हुए थे. तो तोते जो थे काफ़ी खुश थे. स्वादिष्ट फल को चोंच में मारते हुए उन्होंने शोर मचाया. श्रीमती पोपटलाल और श्रीमती तोता बैन एक विशेष रूप से प्यारी सी बातें कर रहे थे. जब श्रीमती तोता बैन के बेटे मिट्ठू ने कहा, माँ, हमारा एक नया पड़ोसी है. दिस प्लेस इज इंडीड गेटिंग टू क्राउडेड, ग्रम्बल्ड मिसेस तोता बैन. वेरी सुन देयर विल बी मोर पैरट्स देन मैंगोज. इस जगह वास्तव में बहुत अधिक भीड़ हो रही है. श्रीमती टोटा बैन ने कहा, बहुत जल्द आमों की तुलना में अधिक तोते होंगे. द न्यू नेबर्स इज़ नॉट अ पैरट, सैड मिठू. नया पड़ोसी तोता नहीं है, मिठू ने कहा. मस्ट बी अ क्रो देन, रिटॉर्टेड हिज मदर. वट इज़ द डिफरेंस, दे ईट मैंगोज टू. एक कौवा होना चाहिए, उसकी माँ ने उत्तर दिया. क्या फ़र्क है, वे आम भी खाते हैं. It is not a crow either, said Mithu. It is a funny brown bird. It stay there, he said, pointing to a small hollow close to the trunk. उसने बोला, यह एक कौवा भी नहीं है. मिट्ठू ने कहा, तो एक कौवा होना चाहिए. मस्ट बी अ क्रो, एक कौवा होना चाहिए. उसकी माँ ने उत्तर दिया कि क्या फ़र्क पड़ता, वे आम खाते हैं. यह एक कौवा भी नहीं है, मिट्ठू ने कहा. यह एक मजाकिया भूरे रंग का पक्षी है. यह वहीं रहता है. उसने तने के पास छोटे से खोखले की ओर इशारा करते हुए कहा. Inside the tree, what kind of a bird stay inside a tree? asked Mrs. Tota Ben. मिसिस टोटा बैन ने कहा, भाई, कि इनसाइड द, पेड़ के अंदर ऐसा कौन सा पक्षी है जो पेड़ के अंदर रहता है, पूछा मिसिस टोटा बैन से. यू मस्ट बी मिस्टेकन मिथु, सैड मिसिस पोपटलाल. पूछा कि आप गलत हो गए होंगे, तुमसे गलती हो गई है. किसने बोला? टोटा बैन ने. पोपटलाल ने कहा, मिसिस पोपटलाल ने कहा कि तुमसे गलती हो गई है. Mithu was not mistaken. That right, when all the birds were fast asleep, they were shaken out of their feathers by a deep law called too-wit too-woo. तो मिट्ठू गलती नहीं थी. उस रात जब पक्षी गहरी नींद में सो रहे थे तो एक गहरी धीमी आवाज़ से वे अपने पंखों से हिल गए. Too-wit too-woo. That must be the new bird, said Mithu to his mother. वह नया पक्षी होना चाहिए, मिथु ने अपनी माँ से कहा. नो मिथु, अ विल्ड एनिमल, प्रोबेबली, सेड हिज फादर. टोटा भाई, आई विल सी हु इट इज़. ही रफलेड टू हिज फेदर्स सेल्फ इम्पॉर्टेंटली. ही हैपन टू बी द चीफ पैरट. टोटा भाई stalked onto the branch and peered into the darkness. He could see nothing. Then he nearly jumped off the branch in fright. नहीं मिथु, एक जंगली जानवर शायद. उसके पिता ने कहा, तोता भाई, मैं देखूंगा कि यह कौन है. उसने अपने पंख फड़फड़ाए और महत्वपूर्ण से वह तोता हुआ. तोता भाई ने टहनी का पीछा किया और अंधेरे में झांका.
वह कुछ नहीं देख सकता था। वह डर के मारे लगभग शाखा से कूद गया। बहुत सफ़ेद, टू विट टू हु, सफ़ेद, बहुत सफ़ेद। टू हु केम द कॉल अगेन, वह फिर से बोला। WH, हु इज़ दैट, ही आस्क्ड। WH मतलब वह कौन, उसने पूछा। आई एम श्री उल्लूनाथ द आउल, प्लीज टू मीट यू, said a deep voice politely. Well, I am certainly not pleased to meet you, retorted Tota Bhai, still trying to focus in the dark. What kind of a bird are you, making such a racket at night, waking all of us up? मैं श्री उल्लूनाथ हूँ, उल्लू हूँ, आपसे मिलकर खुशी हुई, एक गहरी आवाज़ में विनम्रता से कहा। ठीक है, मैं निश्चित रूप से आपसे मिलने के लिए खुश नहीं हूँ। तोता भाई अभी भी अंधेरे में ध्यान केंद्रित करने की कोशिश कर रहे हैं। आप किस तरह के पक्षी हैं, रात में ऐसा रैकेट बनाते हैं, हम सबको जगाते हैं। बट नाउ मैनी अदर पैरट्स एंड अ फ्यू क्रॉज हैड गैदर्ड। Yes, they agreed. This will not do. We cannot allow you to stay here. This is our tree. तुम अब तक और बहुत से तोते और कुछ कोने में इकट्ठे हो चुके थे। हाँ, वे मान गए। यह नहीं चलेगा, हम आपको यहाँ रहने की अनुमति नहीं दे सकते। दिस इज़ आवर ट्री, यह हमारा पेड़ है। स्टूडेंट्स, आज हम इतना ही रीड करेंगे, बाकी रिमेनिंग चैप्टर हम कल रीड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, हैव अ नाइस डे।